Good morning, dear students. Continuing our chapter, Molecular Base of Inheritance, today's topic is DNA fingerprinting or DNA profiling from the same chapter, Molecular Base of Inheritance. Again, I will say, it is very important from examination point of view. What is DNA fingerprinting or what's DNA profiling? Previous lecture mein, by the name of Human Genome Project, उसमें कई सारे achievements में ये एक achievement थी कि Human Genome Project से पता चला कि 99.9% of DNA between humans is similar. And then there will be difference of 0.1% among humans. और कल भी मैंने ये बात कही थी कि this 0.1% of 6.6 × 10⁻⁹ or 3.1647 billion base pairs का अगर आप निकालेंगे 0.1%, it will be equal to 3.2 million base pairs. So the difference of 0.1% in humans, which accounts for 3.2 million base pairs. This 0.1% DNA varies from individual to individual. ये जो 0.1% DNA होता है, इस DNA में या जो ये DNA की stretches होंगे, like 3.2 million base pairs will be scattered over our genome. These 3.2 million base pairs mein jo khas identification hoti hai, wo ye ki in base pairs mein ek particular stretch of base pairs repeat hoga several hundred to thousand times. Ek particular sequence nitrogenous bases ki DNA pe, let it be AT, AT, CG, CG, AA, TT, like that. Ye stretch of DNA, stretch of nitrogenous base sequences, ye hamare genome pe, hamare DNA pe repeat hota hai hundreds and thousands of times. And this DNA, where the sequences are repeated hundreds and thousands of times, we call it repetitive DNA. Or we call it satellite DNA. We call it repetitive DNA or satellite DNA. Because the stretch of a particular nucleotide, it repeats several times. This repetitive DNA or satellite DNA is of two types on human genome. One is mini satellite, जो यहां पर खासकर हमें यूज होगा, and second is micro satellite, mini satellite DNA and micro satellite DNA. They are the different types of repetitive DNA or satellite DNA. Confining here to mini satellite DNA. Mini satellite DNA क्या होता है? Mini satellite DNA उस repetitive DNA को कहेंगे जहां पे 10 to 60 base pairs, 10 to 60, यानी आप एक particular base pair, एक stretch 10 pairs का बनाइए, 15 base pairs का बनाइए, 50 base pairs का बनाइए, 60 base pairs का एक particular stretch बनाइए, फिर ये 10 to 16 base pair वाला DNA stretch repeat होगा thousands of times. It will be repeated thousands of times. और ये 10 to 16 base pair वाला stretch जो repeat होता है thousands of times,
हमारे डीएनए पे इट इज लोकेटेड एट नियर अबाउट 30,000 प्लेसेस. सो 30,000 प्लेसेस ऑन आर डीएनए आर सेट वेयर 10 टू 60 बेस पेयर्स रिपीट थाउजेंड्स ऑफ टाइम. लाइक हियर इज स्ट्रेच ऑफ 10 बेस पेयर्स, इट विल रिपीट लाइक 1,000 टाइम्स एंड such repeats on the entire genome will be near about at 30,000 places. Agar hum in mini satellite DNA ke stretches ko dekhenge, ye jo base pairs 10 to 60 hai and their number of times they repeat, it varies. Human to human ye vary hoga. Like kisi mein 50 नाइट्रोजीनियस बेसिस का स्ट्रेच रिपीट होगा 1000 टाइम्स, किसी में रिपीट होगा 1100 टाइम्स. सो नंबर ऑफ दीज स्ट्रेच वैरी. लिहाजा इस मिनी सैटेलाइट डीएनए के जो स्ट्रेचेस है दे शो हाइपर वेरिएशन अमंग ह्यूमंस, देयर नंबर देयर लेंथ इट वेरीज. लिहाजा इस मिनी सैटेलाइट डीएनए का और एक नाम है VNTR, पूरा नाम वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडीम रिपीट्स. इट मींस द नंबर ऑफ रिपीट्स इन ह्यूमंस इज वेरिएबल. जैसे इनका नाम होगा वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडीम रिपीट्स. अब यहां पे क्वेश्चन आएगा कि हाउ VNTR आर जनरेटेड, इतने सारे वेरिएशंस कैसे जनरेट हुए हैं. ये जो सैटेलाइट डीएनए है या रिपीटेटिव डीएनए है, इट इज यूजुअली नॉन कोडिंग डीएनए. इट डजेंट कोड फॉर एनी प्रोटीन, इट डजेंट हैव एनी स्पेसिफाइड फंक्शंस इन द बॉडी. दैट मींस एनी म्यूटेशन इन रिपीटेटिव डीएनए will not have any lethal effect on the humans because they're not coding. It's usually functionless. You can call it junk. तो रिपीटेटिव डीएनए में अगर म्यूटेशन आएगी, अगर हमारे सपोज इंसुलिन जीन में म्यूटेशन आ जाएगी, तो वहां पे जीन का एक पर्टिकुलर काम था, म्यूटेटेड फॉर्म में जीन का वो काम एबनॉर्मल बन जाएगा और एक एबनॉर्मल प्रोटीन बन सकता है या जीन रिसेसिव बनेगा. दैट मीन्स कोडिंग डीएनए में चेंज आने से कोई लिथैलिटी होगी पॉपुलेशन में, इंडिविजुअल में. मगर यहां पर रिपीटेटिव डीएनए इज नॉन कोडिंग, लिहाजा इस नॉन कोडिंग डीएनए में अगर कोई वेरिएशन आएगी भी, सिंस इट डजंट हैव एनी रोल, लिहाजा इसमें वेरिएशन आने से इंडिविजुअल के ऊपर पॉपुलेशन के ऊपर कोई लीथल इफेक्ट नहीं होगा. अब हुआ क्या है, कंटिन्यूअस वेरिएशंस के कारण दिस रिपीटेटिव डीएनए हैज टेकन सेवरल फॉर्म्स विच वेरी फ्रॉम इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल. लिहाजा इन VNTR का और एक नाम दे सकते हैं पॉलीमॉर्फिज्म. पॉली मींस मेनी, मॉर्फ मींस फॉर्म्स. तो इन VNTR की इनका नंबर, इनकी सीक्वेंस वेरी होती है ह्यूमन टू ह्यूमन. लिहाजा इसका नाम होगा वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडीम रिपीट्स एंड दीज वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडीम रिपीट्स आल्सो कॉल्ड पॉलीमॉर्फिज्म सिंस द नंबर ऑफ स्ट्रेचेस द नंबर ऑफ बेसिस वेरी फ्रॉम इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल. दस इन एवरी इंडिविजुअल there is a specific form and in the population several forms of these citrates cause polymorphism. Now what is DNA fingerprinting? Because DNA fingerprinting is based on this VNTR, variable number of tandem repeats are polymorphism. Forensic sciences ki ek branch hai dermatoglyphics. Dermatoglyphics mein individuals ko pehchana jata tha on the base of fingerprints. As you know, these are very unique. आप एक examination के लिए appear हो रहे हैं, वहां पर आपको fingerprints देने पड़ते हैं because these fingerprints are unique. And nowadays you see, जब भी आधार कार्ड बनाना होता है हमें retina prints निकालने पड़ते हैं, आपके eyes की photography वहां पर होती है because retina prints also are unique. तो ह्यूमन के इन फिंगरप्रिंट्स को लेके आइडेंटिफाई किया जाता था पर्सन को. सपोज अगर किसी जगह कोई क्राइम हुआ है, वहां पे जो वुडन डोर्स के हैंडल्स होंगे, जो लॉकर्स होंगे या कीज होंगे, जो लॉक्स होंगे, वहां पे उनके ऊपर जो क्रिमिनल होगा उनके फिंगरप्रिंट्स
वहां पे आ जाएंगे। सपोज वहां पे वो एक पर्टिकुलर जगह पे जाते हैं, उन्होंने लॉकर को टच किया तो लॉकर के हैंडल पे इस पर्सन के फिंगरप्रिंट्स आएंगे। इन फिंगरप्रिंट्स की फोटोग्राफी करके उनको डेवलप कराया जाता है फॉरेंसिक लैब में। फिर हमारे पास को सस्पेक्टेड पर्सन होते हैं 1, 2, 3, 4। सपोज यू हैव 10 सस्पेक्टेड पर्सन, इन 10 सस्पेक्टेड पर्सन के भी फिंगरप्रिंट्स लिए जाएंगे। अब वहां पे जो क्राइम स्पॉट पे फिंगरप्रिंट्स थे और इन सस्पेक्टेड पर्सन में से जिस पर्सन के फिंगरप्रिंट्स के साथ मिलेंगे, दैट मींस एट द टाइम ऑफ क्राइम दैट वेरी पर्सन वाज प्रेजेंट एट द क्राइम स्पॉट। तो फिंगरप्रिंट्स को लेके बाय टेक्निक कॉल्ड डर्मेटोग्लाइफिक्स ह्यूमंस को आइडेंटिफाई किया जाता था। बट दिस फिंगरप्रिंटिंग वाज कीपिंग माय दिस फिंगरप्रिंटिंग लेटर ऑन वी डिस्कस डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। दिस फिंगरप्रिंटिंग इज हैविंग सर्टेन लिमिटेशंस, लाइक इफ ए पर्सन इज डूइंग ए पर्टिकुलर क्राइम वियरिंग ग्लव्स, सो देयर विल बी नो फिंगरप्रिंट्स ऑन द हैंडल्स ऑफ डोर्स, कीज, लॉक्स एंड सो ऑन। एंड दीज फिंगरप्रिंट्स कैन बी इरेज्ड बाय यूजिंग सर्जरीज। लिहाजा फिंगरप्रिंटिंग एक रिलायबल टेक्निक कुछ केसेस में नहीं बनती है, तो उन केसेस में हमें डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का ही सहारा लेना पड़ेगा, या जिसका हम नाम देंगे डीएनए प्रोफाइलिंग। नाउ द क्वेश्चन अराइज़ेस, व्हाट डीएनए फिंगरप्रिंटिंग इज। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग फॉरेंसिक साइंस की एक टेक्निक है जहां पे हम एक इंडिविजुअल को पहचानेंगे ऑन द बेसिस ऑफ नाइट्रोजीनियस बेस सीक्वेंस ऑन डीएनए इन दोज एरियाज which are specific to a human, that is VNTRs. तो DNA fingerprinting एक ऐसी टेक्निक है जहां पे इंडिविजुअल को आइडेंटिफाई किया जाएगा उसके यूनिकनेस इन DNA के बेसिस पे, यानी हमें उस इंडिविजुअल के VNTR और वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडियम रिपीट्स को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। सिंस नो टू persons कैन हैव सेम VNTRs, तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से क्या होगा, क्राइम स्पॉट से हम डीएनए हासिल करेंगे फ्रॉम एनी ऑफ द सोर्सेज व्हिच वी विल डिस्कस लेटर ऑन। उस डीएनए में हम वीएनटीआर्स को देखेंगे, वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडियम रिपीट्स को आइडेंटिफाई करने के बाद हमारे पास कुछ सस्पेक्टेड पर्सन होंगे ए बी सी डी ई एंड सो ऑन। उन सस्पेक्टेड पर्सन का भी हम डीएनए फिंगरप्रिंट निकाल के उनका हम वीएनटीआर चेक करेंगे, और जिस पर्सन का वीएनटीआर क्राइम स्पॉट के वीएनटीआर के साथ मिलेगा, दैट मींस द पर्सन प्रेजेंट एट द क्राइम स्पॉट वाज दैट वेरी पर्सन। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग वो टेक्निक है जहां पे इंडिविजुअल्स को, पर्टिकुलरली अगर मैं ह्यूमंस की बात करूं, ह्यूमंस को आइडेंटिफाई किया जाएगा ऑन द बेसिस ऑफ नाइट्रोजीनियस बेस सीक्वेंस ऑफ डीएनए ऑन दोज एरियाज which are specific to a human, and this will be confined to VNTR because variable number of tendium repeats is unique to every human. So you can note it down, VNTR along with the definition, DNA fingerprinting, copy kariye. DNA fingerprinting or DNA profiling is a technique of forensic sciences, a technique of forensic science in which individuals are identified on the basis of sequence of nitrogenous bases in those regions which are unique to every individual. Which are unique to every individual.
दैट इज VNTR. So DNA fingerprinting is based on VNTR or variable number of tandem repeats. Technique किसने दी थी? A scientist by the name of Dr. Alec Jeffries. He is the founder, or you can say father of DNA fingerprinting. DNA finger printing. Now, what is the methodology of this technique? How to identify individual on the basis of VNTRs? Badi important technique hai. Applications bhi hum discuss karenge. Methodology of DNA fingerprinting. Methodology of DNA fingerprinting. Or you can say steps of DNA fingerprinting. Number first. Agar hum DNA fingerprinting ko ek criminal case ko leke hum methodology explain karenge. Sabse pehle hume karna kya padega? एक पर्टिकुलर क्राइम स्पॉट पे जहां पे एक क्राइम हुआ है वहां से हमें डीएनए सैंपल्स को कलेक्ट करना पड़ेगा. और ये डीएनए सैंपल्स वहां पे कलेक्ट कैसे हो जाएंगे? जो वहां पे क्रिमिनल होगा उस क्रिमिनल के वहां पे हेयर फॉलिकल्स गिरे होंगे. देयर कैन बी ब्लड स्टेन्स. तो WBC से हम वहां से इसका डीएनए निकाल सकते हैं. अगर वहां पे स्पर्म्स और स्पर्मेटोज हुआ होगा वो भी निकाल सकते हैं. या अगर वहां पे जैसे सुसाइड बॉम्बर्स तो वहां पे हम टिश्यू पीसेस भी ले सकते हैं और इन हेयर फॉलिकल्स को, ब्लड स्टेन्स को, स्पर्म्स को, टिश्यू पीसेस को, या इनफेक्ट सलाइवा, क्योंकि सलाइवा में हमारे एपिथीलियल ऑफ माउथ के सेल्स होंगे, तो वहां से हम डीएनए को रिट्रीव कर सकते हैं. डीएनए को आप कैसे हासिल करोगे? आपने मान लो हेयर फॉलिकल लिया है, या आपने ब्लड स्टेन लिए हैं, या स्पर्मेटोज हुआ है, या और कोई सोर्स से वहां पे आपको मिला, वहां पे उन सेल से आप डीएनए को एक्सट्रैक्ट करेंगे. सपोज ये हमारे पास एक सेल है, इस सेल में क्रिमिनल का डीएनए हमें हासिल होगा, हमें सबसे पहले इस सेल को रप्चर करना पड़ेगा. तो क्या करोगे? एक एंजाइम है हमारे पास, लाइटिक एंजाइम. लाइटिक एंजाइम से सेल को ट्रीट करो, सेल का मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन सारा ब्रेक हो जाएगा और ये डीएनए बाहर आ जाएगा. तो इन लाइटिक एंजाइम्स के कारण आप पहले सेल्स को रप्चर करिए. रप्चर करने के बाद आप ये टेस्ट ट्यूब में मान लीजिए कर रहे हैं, या अपने यहां पे क्रिमिनल का या सस्पेक्टेड पर्सन का डीएनए लिया है, इसमें लाइटिक एंजाइम आपने डाला, सेल्स रप्चर हो जाएंगे. सेल रप्चरिंग के बाद आप इसको सेंट्रीफ्यूज करिएगा एट लो स्पीड. सेंट्रीफ्यूगेशन से क्या होगा? जो सेल डेब्रिस होगा, फ्रेगमेंट्स ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, फ्रेगमेंट्स ऑफ सेल ऑर्गेनल्स, वो सारे के सारे सेडिमेंट हो जाएंगे और ऊपर आपको एक एक्वस सुपर नॉटेंट मिलेगा. इसको पुअर करके काम में लगा दीजिए. इस एक्वस मीडियम या सुपर नॉटेंट को ट्रीट करिए प्रोटीएज से और आरएनए से. ऐसा क्यों? क्योंकि जो डीएनए इस एक्वस मीडियम और सुपर नॉटेंट में हासिल होगा, पैकेजिंग ऑफ डीएनए में आपने पढ़ा, हमारे इस डीएनए के साथ प्रोटीन हो सकते हैं इन द फॉर्म ऑफ हिस्टोन्स,
या क्रोमोसोम के साथ एक नार होता है, न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजर रीजन होता है वहां पे जिसमें आरएनए होगा. यू हैव टू ऑब्टेन डीएनए इन प्यूरिफाइड फॉर्म. लिहाजा इस सुपरनाटेंट को प्योर करने के बाद, उसको प्योर आपने किया, प्योर करने के बाद इसमें प्रोटीज और आरएनए डालेंगे ताकि जितना भी प्रोटीन होगा, जितना भी आरएनए होगा, वो ब्रेक होगा और आपका खाली डीएनए प्यूरिफाइड फॉर्म में आएगा. बट कीप इन माइंड, दिस डीएनए विल नॉट बी विजिबल टू यूर आईज. अब क्या करोगे, चिल्ड इथेनॉल लाके इस टेस्ट ट्यूब में ऐड करिए, तो उसके कारण डीएनए प्रेसिपिटेट होगा एट द बॉटम इन द फॉर्म ऑफ फाइन थ्रेड्स. और इन फाइन थ्रेड्स को आप यहां से निकाल दीजिएगा बाय टेक्निक कॉल्ड स्पूलिंग, और स्पूलिंग के थ्रू आपने डीएनए को प्यूरिफाइड फॉर्म में हासिल किया. सो दिस इज प्यूरिफाइड डीएनए फ्रॉम द क्राइम स्पॉट. I'm repeating it. What you will do from the crime spot, you will get hair follicles, blood stain or some other source. Break the cell by lytic enzyme so that DNA from the nucleus comes out. Now, aap is test tube ki jahan pe aapne isko lytic enzyme add kiya, isko centrifugation kahiye. Centrifugation ke through जो सेल डेब्रिस होगा, जो सेल के ब्रोकन पार्ट्स होंगे, वो सारे के सारे सेडिमेंट हो जाएंगे और ऊपर जो सुपरनाटेंट रहेगा, एक्वा सुपरनाटेंट, इसमें प्रोटीन, आरएनए और क्रोमेटिन होगा. इसको आप पोअर करेंगे, पोअर करने के बाद इसमें प्रोटीन और आरएनए डालेंगे ताकि डीएनए के साथ अगर प्रोटीन और आरएनए होगा वो डिजेनरेट होगा, वो डिजॉल्व हो जाएगा एंड डीएनए विल गेट प्यूरिफाइड. अब इस प्यूरिफाइड डीएनए को अभी तो विजिबल नहीं होगा, चिल्ड इथेनॉल डालिए, चिल्ड इथेनॉल के कारण डीएनए प्यूरिफाई होगा, प्रेसिपिटेट होगा और प्रेसिपिटेटेड डीएनए को हासिल करेंगे आप स्पूलिंग से इन प्यूरिफाइड फॉर्म. अब इस प्यूरिफाइड डीएनए के साथ हम क्या करेंगे, आपने डीएनए को प्यूरिफाई किया और ये डीएनए आप अलग अलग, सपोज आपने क्राइम स्पॉट का डीएनए किया, इस डीएनए को आप अलग रखिएगा, इसको लेबल आर मार्क करेगा, सपोज ये वन होगा, वहां पे क्राइम स्पॉट पे जो आपका विक्टिम होगा उसका भी डीएनए निकालिए, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि सुसाइड केस हो, वहां पे कोई नहीं आया, इस पर्सन ने सुसाइड की है, लिहाजा क्राइम स्पॉट से तो डीएनए आप लेंगे ही और वहां पे जो विक्टिम होगा उस विक्टिम का भी आप डीएनए निकालेंगे एंड फॉलो द सेम स्टेप्स. और जो आपके पास सस्पेक्ट्स होंगे, लाइक 1, 2, 3 सस्पेक्ट्स यू हैव, उन सस्पेक्टेड पर्सन का भी आप डीएनए ऐसे ही प्यूरिफाइड निकालेंगे. सो बी केयरफुल, डोंट मिक्स द थिंग्स. सो इफ इट इज क्राइम स्पॉट, अगर आपने इसका मार्क 1 रखा, इसका नंबर 2 दिया, 3 दिया, 4, 5, सो बी केयरफुल कि कौन डीएनए सीरियल 1 का है, कौन 2 है. सो इट इज वेरी एसेंशियल. अब आप क्या करेंगे, जो आपके पास प्यूरिफाइड डीएनए आ गया, इस प्यूरिफाइड डीएनए को ब्रेक करिएगा. हमारे पास एक ग्रुप ऑफ एंजाइम्स है, नाम है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएजेस. बायोटेक में इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, मगर यहां पे खाली भी याद रखिएगा, एप्लीकेशन यहां पे एंजाइम्स की आई, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज. रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज कुछ एंजाइम्स होते हैं बैक्टीरिया से हम हासिल करते हैं, जिसके कारण हम डीएनए को कट कर सकते हैं छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में. क्योंकि आपका जो डीएनए है, सपोज क्रोमोजोम 1 का होगा ये, तो ये लंबा डीएनए होगा, आपको पूरा डीएनए यहां पे किसी काम का नहीं है, इसको काटना पड़ेगा फ्रेगमेंट्स में. तो इस प्यूरिफाइड डीएनए को रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएजेस के मदद से ब्रेक करिएगा इन फ्रेगमेंट्स, तो ये डीएनए को आपने फ्रेगमेंट्स में ब्रेक किया. अब क्या करोगे, इन फ्रेगमेंट्स को सेपरेट करेंगे हम. सेपरेशन ऑफ दीज फ्रेगमेंट्स will be done by agarose
जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, एगरोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। इसमें क्या करोगे, ये आपके पास एक एगरोज जेल होता है, आपने पढ़ा होगा रेड एल्गा और रोडोफाइसी लाइक ग्रेसलेरिया जिलाइडम एंड सो ऑन। वहां पानी में डिजॉल्व करने के बाद एक एगरोज जेल तैयार करते हैं एंड दिस जेल विल बी लाइक दिस। इसमें क्या करोगे, ये आपके पास जेल स्लैब होगा, इसमें यहां हिस्सा काटो, यहां पे एक हिस्सा काटो, यहां पे ऐसे, यहां पे ऐसे, हैव रिक्वायर्ड नंबर ऑफ वेल्स हियर। ये आपने यहां पे जेल को काटा, ये वाला हिस्सा निकाल दो। जब आप यहां पे इस हिस्से को निकालेंगे, अब जेल के अंदर एक वेल बन जाएगा, लेट इट बी वन और लेट इट बी ए। यहां पे आप मिसाल के तौर पे क्राइम स्पॉट के डीएनए के फ्रेगमेंट्स लोड करोगे, यहां पे आप लेट इट बी बी जो डीएनए फ्रेगमेंट्स होंगे विक्टिम के, इसमें लोड कर दीजिए। एंड मान लीजिए सस्पेक्टेड पर्सन का भी मैंने यहां पे एक इसमें लोड कर दिया। जो ही आप ये फ्रेगमेंट्स यहां पे और यहां पे डालेंगे, अभी सारे फ्रेगमेंट्स मिक्सचर फॉर्म में है। अब आप क्या करोगे, एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड करिएगा, यहां पे वेफर रखिए, एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड करिएगा, यहां से नेगेटिव इलेक्ट्रोड आप रखेंगे बाय द नेम ऑफ कैथोड, और यहां से आप पॉजिटिव इलेक्ट्रोड रखेंगे बाय द नेम ऑफ एनोड। अब एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड करिएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड करने के बाद होगा क्या, इन फ्रेगमेंट्स का या डीएनए का नेगेटिव चार्ज है, तो नेगेटिव चार्ज होने के कारण कैथोड इनको रिपेल करेगा और एनोड इनको अट्रैक्ट करेगा। तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड में नेगेटिव चार्ज या फ्रेगमेंट्स के कारण दे विल स्टार्ट टू माइग्रेट फ्रॉम कैथोड टुवर्ड्स एनोड। नाउ कीप इन माइंड द रेट ऑफ माइग्रेशन ऑफ द फ्रेगमेंट्स विल बी इनवर्सली रिलेटेड टू दियर साइज। क्या मतलब, अगर किसी का साइज बड़ा होगा, कितना माइग्रेट करेगा, वो कम माइग्रेट करेगा, मींस बड़ा डीएनए फ्रेगमेंट तो यहां पे होगा, इससे छोटा डीएनए फ्रेगमेंट तो यहां पे होगा, इससे छोटा फ्रेगमेंट तो यहां पे होगा, और ऐसे ही ये फ्रेगमेंट्स विच आर नॉट विजिबल टू यूर आईज अलग हो जाएंगे। फ्रेगमेंट्स विल सेपरेट हियर एज पर द साइज, और यहां पे बी ए फ्रेगमेंट्स अलग हो जाएंगे, मगर इन फ्रेगमेंट्स का साइज एग्जैक्टली इसके बराबर नहीं होगा, बिकॉज द फ्रेगमेंट्स ऑफ द डीएनए विद यर वी एन टी आर्स। मान लीजिए अगर यहां पे इस जीन के साथ 60 VNTR है, सपोज यहां पे किसी पर्सन के पास नंबर ऑफ VNTR इससे कम है, तो ये फ्रेगमेंट थोड़ा दूर जाएगा। दैट मीन जो साइज फ्रेगमेंट्स का होगा ऑन द बेसिस ऑफ वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडियम रिपीट्स, हर एक फ्रेगमेंट की लेंथ, हर एक फ्रेगमेंट का साइज बराबर नहीं होगा। जैसे मेरी बॉडी के डीएनए के जो फ्रेगमेंट्स होंगे ड्यू टू वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडियम रिपीट्स, इन फ्रेगमेंट्स का साइज डिफरेंट होगा। आपकी बॉडी का डीएनए निकाल के इसको चॉप किया जाएगा रेस्ट्रिक्शन एंड न्यूक्लियस से, वहां पे जो फ्रेगमेंट्स बनेंगे इन फ्रेगमेंट्स की लेंथ, इनका साइज डिफरेंट होगा मेरे फ्रेगमेंट से, तो आपके फ्रेगमेंट्स मेरे फ्रेगमेंट्स के बराबर नहीं आएंगे। सेम हियर, क्राइम स्पॉट और विक्टिम के फ्रेगमेंट सेम हो भी सकते हैं, अगर ये कोई सुसाइड केस है, अगर ये किसी विक्टिम ने किया है, देयर फ्रेगमेंट्स विल बी एट डिफरेंट प्लेसेस एंड सेम विल बी लाइक दिस। तो आपने एगरोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के थ्रू इन फ्रेगमेंट्स को अलग कर दिया, इनको सेपरेट किया एज पर देयर साइज, बट दीज फ्रेगमेंट्स विल नॉट बी विजिबल टू योर आईज। अब आप क्या करोगे, ये आपके पास
एगरोस जेल होगा और ये एगरोस जेल पे सेपरेटेड डीएनए फ्रेगमेंट्स है। एक स्टैंड आप रखेंगे या आपने कंटेनर लाया होगा, ये कंटेनर में आपने कोई बेस यहां पे रखी, यहां तक एक डेवलपिंग सॉल्वेंट रखिएगा और आपका जो एगरोस जेल है इसको यहां पे रखिएगा। यू कैन से लाइक दिस, दिस द कंटेनर हैविंग डेवलपिंग सॉल्वेंट इन इट। ये स्टैंड होगा ताकि जेल और सॉल्वेंट का डायरेक्ट कॉन्टैक्ट ना हो। इस एगरोस जेल को इस स्टैंड के ऊपर ऐसे रखिएगा। ये रखने के बाद गेट सम विक्स इसके साथ रखिएगा और यहां डेवलपिंग सॉल्वेंट में डालें, यहां से भी और यहां से भी। व्हाट विल हैपन ड्यू टू कैपिलरी एक्शन, डेवलपिंग सॉल्वेंट राइजेस अप थ्रू द विक एंड इट विल वेट दिस एंटायर एगरोस जेल। ऐसे इसके ऊपर आप क्या रखोगे, ये हमारे पास एक पेपर होता है नाइट्रोसेलुलोस पेपर आर नायलॉन पेपर, ये हम इसके ऊपर रखेंगे एगरोस जेल के ऊपर। ये हम कुछ टिश्यू पेपर्स रखेंगे और टिश्यू पेपर्स के ऊपर आप कोई वजन रखिएगा 0.5 केजी के बराबर इन द फॉर्म ऑफ ए बुक और समथिंग एल्स। जो ही ये एगरोस जेल वेट हो जाएगा ड्यू टू द डेवलपिंग सॉल्वेंट वायाविक, ये इस एगरोस जेल को गीला करेगा। इसके ऊपर जो हमने नाइट्रोसेलुलोस पेपर रखा है, इसके ऊपर टिश्यू पेपर्स हमने रखे हैं, कुछ हमने वेट रखा है, ये गीला होगा। इस गीलेपन के कारण टिश्यू पेपर जो हमने रखा ये इस फ्लूइड को सक करेगा, तो इस फ्लूइड के सक करने के कारण फ्लूइड ऊपर की ओर आ जाएगा। इसके कारण जो डीएनए फ्रेगमेंट्स एगरोस जेल में होंगे वो आपके ट्रांसफर हो जाएंगे नाइट्रो सेलुलोस पेपर में और नायलॉन पेपर में बाय टेक्निक कॉल्ड साउदर्न ब्लॉटिंग। सो फ्रेगमेंट्स ऑफ द डीएनए फ्रॉम एगरोस जेल सेल विल बी ट्रांसफर्ड ओवर टू नायलॉन पेपर। नाउ व्हाट टू डू, इस नायलॉन पेपर को आप इनक्यूबेटर में इनक्यूबेट करिएगा फॉर सम टाइम ताकि फ्रेगमेंट्स इसके साथ चिपक जाए, बाद में धोने से ये फ्रेगमेंट्स डीएनए के वॉश नहीं होंगे। जो ही आपने इन फ्रेगमेंट्स को इसके साथ चिपकाया या इसके बाद जो ही ये फ्रेगमेंट्स चिपक गए आप इसके ऊपर या इसको एक अल्कली में डुबो दीजिएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन में। सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन में इस नायलॉन पेपर को डालने से जिस पे डबल स्ट्रैंडेड डीएनए के फ्रेगमेंट्स चिपके हुए हैं ऐसे लाइक दिस लाइक दिस लाइक दिस, वेल बी पे ऐसे होगा डिफरेंट प्लेसेस पे, तो यहां पे ये फ्रेगमेंट्स स्ट्रांग अल्कली के कारण डबल स्ट्रैंड से कन्वर्ट हो जाएंगे सिंगल स्ट्रैंडेड फॉर्म में बिकॉज हाइड्रोजन बॉन्डिंग ब्रेक हो जाएगी। तो आपने डबल स्ट्रैंडेड डीएनए फ्रेगमेंट्स को कन्वर्ट किया इंटू सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए फ्रेगमेंट्स। नाउ व्हाट टू डू, गेट डीएनए प्रोब्स। डीएनए प्रोब्स को लाके इस नायलॉन पेपर के ऊपर डाल दीजिए। अब प्रोब्स क्या होते हैं, प्रोब्स सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होगा ऑफ नून सीक्वेंस जिसमें नाइट्रोजीनियस बेसिस रेडियो एक्टिव होते हैं। तो अगर आपके पास एक डीएनए और आरएनए का सिंगल स्ट्रैंडेड फ्रेगमेंट होगा विद रेडियो एक्टिव न्यूक्लियोटाइड इन इट, दिस सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए और आरएनए आप नून सीक्वेंस विद रेडियो एक्टिव न्यूक्लियोटाइड्स इन इट इज कॉल्ड प्रोब। तो आप इस पे प्रोब्स डालेंगे या आपने इसे प्रोब्स डाल दिए, ये प्रोब्स इन जीन्स के साथ कहीं कहीं पे जुड़ेंगे, जहां जहां पे कंप्लीमेंट्री साइट होगी वहां पे ये प्रोब्स इन फ्रेगमेंट्स के साथ जुड़ेंगे। अनबाउंड प्रोब्स के लिए आप इस नायलॉन पेपर को वॉश करिए, वॉशिंग से जितने भी अनबाउंड फ्रेगमेंट्स होंगे वो सारे के सारे वॉश हो जाएंगे, खाली इसमें वही प्रोब्स रहेंगे जो सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए फ्रेगमेंट्स के साथ जुड़ के होंगे। तो अगर आपका फ्रेगमेंट यहां पे होगा, अगर आपने प्रोब डाला
प्रोब इसके साथ जुड़ गया, दैट मीन्स यहां पे प्रोब यहां पे जुड़ेगा, अगर यहां पे प्रोब जुड़ा तो डिफरेंट प्लेस पे जुड़ेगा, यहां पे डिफरेंट लेंथ पे जुड़ेगा। तो प्रोब्स इन सिंगल स्ट्रैंडेड मॉलिक्यूल्स के साथ जुड़ जाएंगे। नाउ व्हाट टू डू, एक एक्सरे फिल्म इसके ऊपर रखिएगा और इस पूरे सिस्टम को एक्सपोज करिएगा यूवी रेडिएशंस को। द फिनोमिनन इज कॉल्ड ऑटो रेडियोग्राफी यूजिंग रेडियोएक्टिव रेडिएशंस एंड यूवी लाइट इन ऑर्डर टू डिटेक्ट द डिफरेंट जीन्स ओवर इट। आप क्या देखेंगे, इस एक्सरे फिल्म पे सिट्रिक्स आए होंगे, कलर्ड लाइंस आए होंगे, या इसमें देयर विल बी सिट्रिक्स और लाइंस ऑन दिस एक्सरे फिल्म इन अकॉर्डेंस विद द प्रोब्स। तो यहां पे एक्सरे फिल्म पे जहां जहां पे प्रोब होगा वहां पे आपको एक बैंड लाइक स्ट्रक्चर नजर आ जाएगा। अब आप क्या करोगे, इन बैंड्स को कंपेयर करिए। एक्सरे फिल्म के ऊपर जो आपको प्रोब्स के कारण बैंड्स डेवलप हो गए, और वो प्रोब हमें वो जगह दिखाएगा जहां पे हमारा फ्रेगमेंट प्रेजेंट था। तो जब आप एक्सरे फिल्म को स्टडी करोगे, मान लीजिए यहां पे ये वेल ए था, ये वेल बी था, लेट इट बी सी, आई विल एड वन मोर, लेट इट बी डी। अगर ये क्राइम स्पॉट का है तो मान लो फ्रेगमेंट यहां पे है, प्रोब ने ये पोजीशन दिखाई, प्रोब ने ये पोजीशन दिखाई, प्रोब ने ये पोजीशन दिखाई, ये पोजीशन दिखाई और ये पोजीशन दिखाई। हमारे पास विक्टिम ये है, विक्टिम के फ्रेगमेंट्स आपको ऐसे नजर आ रहे हैं, इट मींस इट्स नॉट ए सुसाइड केस, कोई तो प्रेजेंट था क्राइम स्पॉट पे। और अगर ये पर्सी या विक्टिम जो यहां पे होगा, अगर इसके वीएनटीआर ऐसे नजर आ रहे हैं, मान लीजिए ऐसे आ रहे हैं, और डी जो है मान लीजिए इसका डिफरेंट कुछ ऐसे आ रहा है, जब आप इस पूरे एक्सरे फिल्म को कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो ये क्राइम स्पॉट यानी जो स्पॉट ए है, यहां पे जो फ्रेगमेंट्स की लेंथ है ये मैच होता है विद द लेंथ ऑफ द फ्रेगमेंट्स ऑफ पर्सन सी, सेम पोजिशन ऑफ द फ्रेगमेंट्स, सेम पोजिशन ऑफ द अटैचमेंट ऑफ प्रोब्स कंफर्म्स दैट एट द क्राइम स्पॉट सस्पेक्टेड सी वॉज प्रेजेंट हियर। तो इस बेसिस पे हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के बेसिस पे हम इस इंडिविजुअल को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि दिस पर्सन वॉज प्रेजेंट एट क्राइम स्पॉट। होप यू अंडरस्टैंड इट वेरी वेल। नाउ एप्लीकेशंस, एप्लीकेशंस ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, एप्लीकेशंस applications of DNA fingerprinting. Number first, identification of criminals. Crime spot पे कौन present था और कौन criminal है। Number second, resolving disputed parentage, resolving disputed parentage क्या मतलब, जैसे कुछ दिनों पहले की बात है, एक हॉस्पिटल में एक फीमेल का बच्चा, उसका कहना था कि मेरा बच्चा लड़का था, वहां पे हॉस्पिटल अथॉरिटीज की नेग्लिजेंस के कारण वहां पे दो बच्चे मिसमैच हो गए। अब उनमें से एक, दोनों कपल ये कह रहे थे कि हमारा बेटा है, और बेटी किसकी है वो कोई नहीं कह रहा था। अब वहां पे इस डिस्प्यूटेड पेरेंटेज को कैसे रिजॉल्व किया जाएगा, वी विल टेक आउट डीएनए फ्रॉम द मदर, वी विल टेक डीएनए फ्रॉम फादर, एंड वी विल टेक डीएनए फ्रॉम द चाइल्ड। बच्चे के अंदर जो वीएनटीआरस होंगे, वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडियम रिपीट जो होंगे, दीज वीएनटीआर विल नॉट बी
matching with any of the two parents 100%. Because the child has get 50% of the VNTRs from father and 50% VNTRs from mother. जब तीनों का डीएनए फिंगरप्रिंट निकाला जाएगा, मां का डीएनए फिंगरप्रिंट निकाला गया उसमें VNTRs देखे गए, फादर का डीएनए फिंगरप्रिंट बनाया गया उसमें VNTRs देखे गए, जो बच्चे के VNTRs होंगे उसमें आधे VNTRs फादर से मैच होने चाहिए, आधे VNTRs मदर से मैच होने चाहिए। जिन तीन पर्सन्स के फादर मदर और जिस बच्चे के VNTRs मैच हो गए तो पता चला कि ये बच्चा उसी कपल का है। तो इसके कारण आप पेरेंटेज को, डिस्प्यूटेड पेरेंटेज को रिजॉल्व कर सकते हैं। नंबर थर्ड, यू कैन ऑल्सो चेक फाउंडर इफेक्ट। अगर एक पर्टिक्यूलर रीजन में कुछ ह्यूमंस है, ये ह्यूमंस कहां से आए हैं, जमीन के किस हिस्से से इन्होंने माइग्रेट करके इस एरिया को इनहेबिट किया, इट्स कॉल्ड फाउंडर इफेक्ट। तो फाउंडर इफेक्ट और माइग्रेशन भी आप इस डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से देख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। दिस कंप्लीट्स आवर टॉपिक डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। देयर इज लास्ट टॉपिक इन दिस चैप्टर, दैट इज म्यूटेशंस एंड जीन दैट इज एक्चुअली रिलेटेड टू जेनेटिक कोड।
ब्रेक आएगा। तो यहां पे 1, 2, 3, 4 एमिनो एसिड्स आएंगे आपके नून सीक्वेंस बिकॉज देयर आर स्पेसिफिक कोडॉन्स फॉर देम। अगर यहां पे एडिशन हुआ बीच में एंड पे आगे कहीं पे भी एक न्यूक्लियोटाइड का एक नाइट्रोजीनियस बेस का, मान लीजिए यहां पे बीच में एंटर हुआ यू के बाद मान लीजिए यहां पे सी एंटर हुआ लाइक दिस, अब इसके कारण होगा क्या, ट्रिपलेट्स चेंज हो जाएंगे। अभी तक तो ए यू जी था, मान लीजिए वैसा ही रहेगा, अभी तक तो ये यू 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 था, ये भी होगा यू यू यू, अभी था यू यू सी, अब ये यू यू सी ट्रिपलेट नहीं होगा, द न्यू ट्रिपलेट विल बी सी यू यू सी यू यू। आगे क्या होगा, ये जी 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 था मगर यहां पे एडिशन के कारण एक नया ट्रिपलेट जनरेट होगा, नाम होगा सी जी जी, और यहां पे नेक्स्ट ट्रिपलेट था जी जी सी, एडिशन होने के कारण ट्रिपलेट अब इन तीनों का बनेगा, ये बनेगा जी जी जी। अब देखिए इसका अल्टीमेट रिजल्ट क्या होगा, एयूजी के बदले अमाइनो एसिड 1 आएगा, यू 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 के बदले अमाइनो एसिड 2 आएगा, यहां पे यू यू सी के बदले अमाइनो एसिड 3 आ रहा था बट नाउ इट इज नॉट यू यू सी इट इज सी यू यू, दैट मीन्स यहां पे एक डिफरेंट टाइप का अमाइनो एसिड आएगा, लेट इट बी 3' क्योंकि ये तीसरा वाला नहीं होगा, यहां पे जी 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 था एक पर्टिकुलर अमाइनो एसिड आ रहा था, नाउ इट इज सी जी जी, दैट मीन्स इस अमाइनो एसिड के बदले कोई और अमाइनो एसिड आ जाएगा। और आप देखेंगे द प्लेस वेयर देयर इज इंसर्शन ऑफ द नाइट्रोजीनियस बेस, उसके आगे सारा का सारा जो फ्रेम होगा वो चेंज हो जाएगा। सो एडिशन ऑफ 1 न्यूक्लियोटाइड एट एनी प्लेस जनरेट्स ए न्यू ट्रिपलेट्स ए न्यू सेट ऑफ ट्रिपलेट्स ड्यू टू विच देयर इज कंप्लीट चेंज ऑफ द रीडिंग फ्रेम एंड सच ए म्यूटेशन इज कॉल्ड फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन। इसको हम ऐसे भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, हमारे पास एक सेंटेंस है राम हैज रेड कैप और यू कैन से द रेड माउस एट द रेड कैट और द रेड कैट एट द फैट रेट लाइक दैट, राम हैज रेड कैप, नाउ हियर यू हैव ट्रिपलेट्स, राम हैज रेड कैप एंड यू आर गेटिंग अ पर्टिकुलर सीक्वेंस हियर। Now what will happen if there is addition of a particular letter in it, let it be I here, now generate new set of triplets, it will be Ram, it will not be HAS, the new triplet will be IHA, it was RED, now it will not be RED because this will become part of this, so new triplet will be SRE. And the next triplet was CAP. Triplet will be like this. It will be DCA. That means, यहां पे अगर I का addition होगा, आगे जो frame होगा, वो सारा का सारा change होगा. And such a type of mutation is called frame shift mutation. And these frame shift mutations are often caused due to point mutation if there is addition of a nitrogenous base or a nucleotide. Now one more type in this point mutation. Second type of mutation is in point, it is deletion. Deletion में क्या होगा, एक nucleotide delete हो जाएगा, mutation के कारण एक nucleotide delete हो जाएगा और उस deletion के कारण फिर से frame shift mutation हो जाएगी। मैं फिर से example, I will take again, Ram has red cap. तो आपके पास एक पर्टिकुलर सीक्वेंस ऑफ ट्रिपलेट्स यहां पे है, मान लीजिए ये आपके पास नाइट्रोजीनियस बेसिस है तो ये ट्रिपलेट होगा किसी एक अमाइनो एसिड के लिए, ये ट्रिपलेट होगा, ये ट्रिपलेट होगा, ये ट्रिपलेट होगा, मान लीजिए इन ट्रिपलेट्स में मैंने एक न्यूक्लियोटाइड को रिप्लेस किया, मैंने एम को यहां पर रिप्लेस कर दिया, नाउ सी व्हाट विल बी द ट्रिपलेट्स, एच तो अब इसका हिस्सा बनेगा क्योंकि टीआरएनए तो तीन तीन को पड़ेगा, इट विल बिकम R A H, it will become A S R, it will become E D C, it will become A P and so on. तो आप क्या देखते हैं, एक nitrogenous base change होने से, delete होने से,
आगे का सारा फ्रेम चेंज हुआ. तो दीज डिलीशंस आल्सो लीड टू फ्रेम शिफ्टी म्यूटेशंस. नाउ थर्ड टाइप ऑफ म्यूटेशन इन दिस पॉइंट म्यूटेशन इज वेर देयर इज नो एडिशन, देयर इज नो डिलीशन, देयर इज जस्ट रिप्लेसमेंट और सब्स्टिट्यूशन. रिप्लेसमेंट इसमें होगा क्या, एक बेस पेयर के बदले, एक नाइट्रोजीनियस बेस के बदले, एक न्यूक्लियोटाइड के बदले दूसरा आएगा उसको रिप्लेस करने के लिए. दिस टाइप ऑफ पॉइंट म्यूटेशन इज कॉल्ड रिप्लेसमेंट और सब्स्टिट्यूशन म्यूटेशन. देखिए बेटा यहां पे होगा क्या, आपके पास ट्रिपलेट्स है ए यू जी यू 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 सी एंड सो ऑन. अगर यहां पे यू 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 के बदले ए यू यू आ जाएगा, व्हाट विल हैपन? अभी तक तो यू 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 किसी एक पर्टिकुलर अमीनो एसिड को कोड कर रहा था जेनेटिक कोड में, अब यहां पे ए यू यू उसके बदले कोडॉन नहीं होगा. दैट मीन्स यहां पे ए यू यू किसी और को कोड करके कोई डिफरेंट अमीनो एसिड आ जाएगा. आई विल गिव इंपॉर्टेंट एग्जांपल. ये डीएनए है, डीएनए पे एक खास जगह पे होता है सीटीसी, लाइक दिस. ये डीएनए होगा सीटीसी. जब इस सीटीसी से एमआरएनए बनेगा तो जो यहां पे एमआरएनए में इस जगह पे ट्रिपलेट होगा ये होगा जी टी विल मेक बॉन्ड विद यू सो दिस टी विल मेक बॉन्ड विद तो यहां पे अगर होगा सी टी सी यहां पे आएगा जी ए जी और इस जी ए जी आप एम आर एन ए के बदले आप बीटा ग्लोबुलिन ऑफ हीमोग्लोबिन में देखेंगे सिक्स्थ पोजीशन पे ग्लूटामिक एसिड आता है लाइक दिस. नाउ व्हाट विल हैपन अगर यहां पे रिप्लेसमेंट हुआ, अगर यहां पे रिप्लेसमेंट हुआ इट वॉज सी टी सी रिप्लेसमेंट हुआ डीएनए पे म्यूटेशन यहां पे आ गई रिप्लेस हुआ ए टी के बदले सो विल बी सी ए सी नाउ. तो रिप्लेसमेंट में टी को रिप्लेस किया ए ने. एमआरएनए पे जो कोडन इस जगह पे आएगा ये होगा जी यू जी और जी यू जी कोड करेगा वैलिन के लिए. फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन कोई नहीं होगा, देयर इज नो फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन, देयर इज ऑनली इंसर्शन ऑफ ए डिफरेंट एमिनो एसिड विच इज टोटली डिफरेंट फ्रॉम द नॉर्मल. और आप क्या देखते हैं जब यहां पे बीटा चेन हीमोग्लोबुलिन की बनेगी अब ग्लूटामिक एसिड नहीं आएगा इसके बदले वैलिन आ जाएगा और वैलिन के आने के कारण ही सिकल सेल एनीमिया होगा. सो दीज म्यूटेशंस डोंट चेंज द एंटायर फ्रेम, दे जस्ट चेंज वन कोडॉन और उस चेंजिंग कोडॉन के कारण एक डिफरेंट प्रोटीन बन सकता है या वहां पे ही सिग्नल स्टॉप हो जाएगी. क्योंकि हमारे पास ये जो म्यूटेशंस होंगे रिप्लेसमेंट टाइप के इनमें क्या होगा, इनमें तीन टाइप के चेंजेस आ सकते हैं लाइक सेम सेंस म्यूटेशन. होगा क्या इसमें, हमारे एमआरएनए पे, हमारे एमआरएनए पे जो कोडान था एट अ पर्टिकुलर प्लेस इट वॉज यू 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 तो डीएनए पे इसका कॉम्प्लीमेंट्री होगा. जो प्रोटीन बनेगा वहां पे इस कोडान के बदले फिनाइल एलेनिन आ जाएगा. अगर यहां पे कोडान चेंज हुआ यू यू सी के बदले यू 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 आ जाएगा. आपको याद होगा यू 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 स्टिल कोड करेगा फिनाइल एलेनिन को. दैट मींस ऊपर तो चेंज आ गई कोडान में,
कोडान में एक नाइट्रोजीनियस बेस के बदले दूसरी नाइट्रोजीनियस बेस आ गई, रिप्लेस किया वहां पे, मगर इस रिप्लेसमेंट का अल्टीमेट इफेक्ट कोई नहीं है क्योंकि जेनेटिक कोड रिडंडेंट है और डिजेनरेट है। दैट मींस यहां पे जो कोडान अमाइनो एसिड को कोड कर रहा था वो ऐसे चेंज हुआ कि वहां पे जो नया कोडान बन गया वो फिर भी उसी अमाइनो एसिड को कोड करेगा। वो म्यूटेशन जहां पे कोडान चेंज होगा मगर वो चेंजिंग कोडान उसी अमाइनो एसिड को फिर से कोड करेगा, इस म्यूटेशन का नाम होगा सेम सेंस म्यूटेशन, या इसका नाम होगा साइलेंट म्यूटेशन, क्योंकि म्यूटेशन तो हो गई मगर एक्सप्रेशन में कोई फर्क नहीं आएगा, नाम होगा साइलेंट म्यूटेशन। या आपको पता होगा आइसोल्यूसिन को 6 कोडॉन्स होते हैं, अगर एक पर्टिकुलर कोडॉन था एमआरएनए के ऊपर, डीएनए के ऊपर, डीएनए में वो कोडॉन ऐसे चेंज हुआ कि एमआरएनए पे जो कोडॉन आ गया वो स्टिल कोड करेगा उसी आइसोल्यूसिन के लिए, ऐसी म्यूटेशन का नाम होगा सेम सेंस म्यूटेशन और साइलेंट म्यूटेशन। नाउ देयर इज वन मोर कॉल्ड नॉन सेंस म्यूटेशन, नॉनसेंस म्यूटेशन, लाइक ये एमआरएनए हमारे पास है, इस एमआरएनए पे लाइक इट वाज ए एंड जी, नाउ दिस ए जी इज कोडिंग फॉर ए पर्टिक्यूलर अमीनो एसिड। अमाइनो एसिड यहां पे एक पर्टिकुलर आता एक प्रोटीन चेन में, अब इस कोडान को चेंज किया गया फ्रॉम एएजी टू यूएजी, और जेनेटिक कोड से आपको पता है यूएजी फंक्शंस एज स्टॉप कोडान। तो क्या होगा, जो ही राइबोसोम इस एमआरएनए को ट्रांसलेट करेगा तो यहां पे पहुंचने पे एक अमाइनो एसिड को इंसर्ट करना था प्रोटीन चेन में, मगर यहां पर एक ऐसा कोडान जनरेट हुआ जो राइबोसोम के लिए स्टॉप सिग्नल का काम करेगा, और जो ही ये राइबोसोम यहां तक पहुंचेगा आगे कोडान पे पहुंचेगा तो वहां पे डिसोसिएट होगा। सो वो मैकेनिज्म, वो म्यूटेशन, वो चेंज जहां पे एक कोडान जो किसी अमाइनो एसिड को कोड कर रहा था वो कन्वर्ट हो जाएगा एक नॉनसेंस कोडान में, टर्मिनेशन कोडान में, स्टॉप सिग्नल में, ताकि प्रोटीन चेन की सिंथेसिस वहां पे ही रुक जाएगी, ऐसी म्यूटेशन का नाम होता है नॉन सेंस म्यूटेशन। नाउ थर्ड टाइप ऑफ म्यूटेशन इन दिस रिप्लेसमेंट इज एंटीसेंस म्यूटेशन। एंटीसेंस म्यूटेशन जो आप सिकल सेल एनीमिया में देखते हैं, लाइक एमआरएनए के ऊपर जो कोडान होगा, एमआरएनए के ऊपर जो कोडान होगा यह होगा U, नीचे जो प्रोटीन में अमाइनो एसिड आएगा इट शुड बी फिनाइल एलानिन, और अगर म्यूटेशन के बदले UUU के बदले UUG आ जाएगा प्रोटीन चेन में, अब फिनाइल एलानिन नहीं आएगा बिकॉज UUG उसके लिए कोड नहीं कर रहा है, आइसोल्यूसिन ल्यूसिन के लिए कोड कर रहा है, तो इस फिनाइल एलानिन के बदले यहां पे ल्यूसिन आएगा, जो प्रोटीन चेन बन जाएगी यहां पे वो एबनॉर्मल होगी। जैसा आप सिकल सेल एनीमिया में देखते हैं वहां पे जो कोडान होता है एक नॉर्मल में वो कोड करता है ग्लूटामिक एसिड को, मगर वहां पे म्यूटेशन के कारण जो कोडान होता है वो कोडान अब ग्लूटामिक एसिड के बदले वैलिन को कोड करेगा। ऐसी टाइप की म्यूटेशन को जहां पे एक कोडान दूसरे अमीनो एसिड को इंसर्ट कराएगा, इस टाइप के म्यूटेशन का नाम होगा एंटीसेंस म्यूटेशन। नाउ हाउ दीज म्यूटेशंस आर कॉज्ड, क्यों होते हैं ये म्यूटेशंस? म्यूटेशंस होने के कई सारे कारण हैं। नॉर्मली एक्सपोजर टू म्यूटेजन्स, एंड इन एक्सपोजर यू कैन बी एक्सपोज्ड टू सर्टेन फिजिकल एजेंट्स, लाइक इफ ए पर्सन इज एक्सपोज्ड टू हाई टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर के कारण डीएनए में मेल्टिंग होती है तो वहां पे नाइट्रोजीनियस बेसिस म्यूटेट हो सकते हैं। सो इट कैन बी हायर टेम्परेचर विच कैन कॉज म्यूटेशंस, इट कैन बी एक्सरेज, इट कैन बी गामा रेज, और इनफैक्ट ओजोन के बारे में आपको पता है कि यूवी रेडिएशन जमीन पे पहुंचेंगे जिसके कारण स्किन कैंसर कॉमन होंगे ड्यू टू म्यूटेशंस।
नंबर सेकंड, केमिकल एजेंट्स, कुछ केमिकल्स भी होते हैं जिनके कारण म्यूटेशन आते हैं, लाइक द मोस्ट कॉमन इज फाइव ब्रोमो यूरेसिल, मस्टर्ड गैस, नाइट्रस एसिड और नाइट्रस ऑक्साइड. सो केमिकल्स कैन ऑल्सो बी म्यूटेजन एंड देयर कैन बी बायोलॉजिकल एजेंट्स लाइक वायरसेस कैन बी देयर एंड दीज वायरसेस कैन ऑल्सो कॉज म्यूटेशन. इन मेजर ऑफ द केसेज दीज म्यूटेशंस आर हैविंग अ लीथल इफेक्ट, बट इन सम केसेज म्यूटेशंस मे रिजल्ट इन फॉर्मेशन ऑफ सम यूजफुल ट्रेट्स बाय मीन्स ऑफ विच अ स्पीशी विल गेट बेटर अडेप्टेबिलिटी इन द एनवायरमेंट, दस हेल्पिंग इन नेचुरल सिलेक्शन. Thank you very much. This completes our topic, mutation and genes. And with this topic, the entire chapter, molecular base of inheritance, comes to an end. Wish you all the best. Thank you once more. Bye. Good evening. Chapter molecular. Rajak. Agar wani ek BM, agar na tel thabo third as.